ये हो गया नाइट राइडर। अभी स्टिकर लग गया, एक स्टिकर यहाँ लगा है नाइट राइडर। अभी एक स्टिकर 3-4 सालों में जाम कम है। कोरोना के बाद से ये रोड चौड़ी हो गई है, डिवाइडर लग गया है। तो पहले तो और जाम रहता था। यही लोग जब बाहर जाएंगे तो अच्छे से चलेंगे, हम सीधे हर रूल रेगुलेशन फॉलो करेंगे, लेकिन यहाँ थोड़ा सा घूम नहीं सकते हैं। ये रहे सम्मी जी का पेड़ है। इसमें डाला हुआ है खल्ली, पानी में फुला के खल्ली डाला हुआ था। ये कुछ देर बाद इसमें और पानी जाएगा तो ये हो जाएगा, ये खाद का काम करेगा खल्ली। ये रहा एक फूल, ये मनी प्लांट। एक ये फूल रहा, ये केला का पेड़ है, ये एक फूल, ये औरा जी, और उधर वो रहा। ये रही अपनी बाइक, इसी को सर्विस करवानी है। बारिश हुआ है तो काफ़ी गंदा हो गया बाइक। सभी को गुड मॉर्निंग, नमस्कार, जय श्री राम। आप सभी को मेरे ब्लॉग में स्वागत है। टाइम जाके हो गया है 12:35 हो रहे हैं। और आज दिन का शेड्यूल ऐसा है कि आज बाइक सर्विस करवानी है। उसके बाद ये मेरे पीछे बाइक है, वो सर्विस करवानी है। उसके बाद उसमें अपना चैनल का यूट्यूब का स्टिकर लगवाना है, तो टाइम बचेगा तो स्टिकर लगवा लेंगे। उसके बाद कटिंग करवाने का सोचे हैं, दाढ़ी कुछ बड़ी हुई है तो कटिंग करवा लेते हैं, छोटा छोटा करवा लेंगे थोड़ा। उसके बाद टाइम बचेगा तो कुछ और काम है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। तो बाइक सर्विस करवाने में अच्छा खासा टाइम लगने वाला है, काफ़ी भीड़ हो गई है सर्विस सेंटर पे। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ। वेलकम टू माई ब्लॉग, नाइट राइडर अभी सिंह। काफ़ी भीड़ है मार्केट में। इतनी भीड़ है मार्केट में, उसका कुछ कहना नहीं। आज मौसम कुछ ठीक किए हुए, इतनी गर्मी नहीं है। अभी 2 दिन लगातार बारिश हुई है, उसकी वजह से मौसम में थोड़ा सा नरमी है, ठंडापन है। जाम है, जाम, काफ़ी ट्रैफिक है आगे। लंबा जाम, तो सामने वाले सारा बैनर पूरा हवा से सब फट गया है। जय बजरंग। लड्डू भंडार हम लोग पहुँच गए मुफस्सिल खाना जगह। ट्रैफिक वाले खड़ा होकर देख रहे हैं, ऑटो की वजह से यहाँ पे काफ़ी जाम लगता है। जाम का मेन रीजन यहाँ पे ऑटो है। इस साइड वाले लेन पे भी काफ़ी जाम है। लंबा जाम है, लंबा जाम, जहाँ तक दिखो, जहाँ तक दिख रहा है वहाँ तक जाम लगा हुआ है। ये फेस्टिवल आ रहा है ना होली का, उसी की वजह से जाम है। और स्कूल की छुट्टी हुई है अभी। विशाल मेगा मार्ट, ये हमेशा से मानपुर जाम रहता है, आज से नहीं। मैं कितने सालों से रह रहे हैं, तब से देख रहे हैं मानपुर हमेशा जाम रहता है। अब तो कुछ रोड चौड़ी हो गई है, रोड बना है तो 3-4 सालों में जाम कम है। कोरोना के बाद से ये रोड चौड़ी हो गई है, डिवाइडर लग गया है। तो पहले तो और जाम रहता था। जय बजरंगबली। ये रही बजरंगबली की मंदिर। ये उल्टी आ रहे हैं भैया।
यार, पढ़े लिखे हो कि ये लोग समझते नहीं हैं। यहाँ पता नहीं क्या है लोगों के दिमाग में, समझ में नहीं आता। यही लोग जब बाहर जाएंगे तो अच्छे से चलेंगे, एकदम सीधे हर रूल रेगुलेशन फॉलो करेंगे, लेकिन यहाँ थोड़ा सा घूम नहीं सकते हैं, एकदम उल्टा चलना इन लोग का पता नहीं क्या है। समय बचा के, पेट्रोल बचा के, लगता है क्या राजा बन जाएंगे या कलेक्टर बन जाएंगे, समझ में नहीं आता है। ये देखो सारे पढ़े लिखे लोग हैं, सारे पढ़े लिखे लोग, थोड़ा सा आगे से घूम नहीं सकते हैं ये लोग। फिर क्या हो जाएगा, थोड़ा आगे से घूम जाओगे तो नहीं है। बस देखो देखो सारे उल्टा चले जा रहे हैं। हम लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं यार, जो लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं उन सबसे रिक्वेस्ट करते हैं, क्या हो जाएगा, थोड़ा सा टाइम बचा लोगे, पेट्रोल बचा लोगे, उससे क्या हो जाएगा। अरे तो सुरक्षित तो रहोगे, थोड़ा ठीक से तो आओ, अपने लाइन से चलो, ज़्यादा बेटर रहेगा। ट्रैफिक नहीं लगेगा, आपकी वजह से आप जाम लग जाता है। मान लो खुदा न खास कभी एक्सीडेंट हो गया उल्टा चलने में तो प्रॉब्लम। गिरानी घाट, मानपुर वाले ब्रिज क्रॉस कर गए तो पहुँच गए गिरानी घाट। पटाखा कितना सुंदर लग रहा है। ये 22 जनवरी को पटाखा लगा था पूरा शहर में, अभी तक है, काफ़ी सुंदर लग रहा है। सामने एक मंदिर नज़र आ रही है ऊपर में, जिस पे धागा लगा हुआ है। भाई पीछे वाले भाई को काफ़ी जल्दी है, काफ़ी देर से हॉर्न मार रहा है। जय बजरंगबली, एकदम भगवा भगवा लग रहा है पटाखा, पूरा है ही भगवा, पूरा शहर ही भगवा मैं हो गया है। जॉब सामने रही वाइट कलर की जैन मंदिर, काफ़ी सुंदर है। ये कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है नाली का। नगर निगम गया। The next morning. सर्विस सेंटर पर आ गया है, गाड़ी खुल गया है, अब सर्विस होगा कुछ देर में। सर्विस करने वाले ये हैं हमारे मिस्त्री जी। ये बिहार सर्विस सेंटर गुप्तेश्वर सिंह कंपाउंड, नियर ओल्ड जेजे कॉलेज के पास है। हाँ हाँ,
चलिए सर्विस हो जाता है, उसके बाद मैं बताता हूँ क्या कॉस्टिंग आया है, क्या क्या हुआ गाड़ी में। रोड काफ़ी सुनसान लग रहा है, ये फेस्टिवल ख़त्म हुआ है तो काफ़ी कम ट्रैफिक है रोड पे। बाइक का सर्विस हो गया, वॉशिंग के लिए आया है, गाड़ी वॉश हो रही है, कुछ दिन में वॉश हो जाएगा, उसके बाद चलेंगे। इसके बाद स्टिकर लगवाना है यूट्यूब का बाइक पे। नंबर प्लेट भी सरकारी लगाने के लिए सोच रहे हैं, लेकिन टाइम नहीं है आज। IND वाला नंबर प्लेट लगाएंगे। अभी नंबर प्लेट लगा हुआ है, ये नॉर्मल सा नंबर प्लेट लगा हुआ है, पहले लगाए हुए थे लेकिन वो टूट गया, तो लगवाना है, वो भी ऑर्डर करना नंबर प्लेट के लिए भी। ये हो गया नाइट राइडर, अभी स्टिकर लग गया, एक स्टिकर यहाँ लगा है नाइट राइडर, अभी एक स्टिकर यहाँ लगा है, लग रहा है सही। ये एक सोच रहे हैं स्टिकर यहाँ लगवाने। चलिए ठीक है, अब जो है बाद में देखते हैं क्या है, उनको पैसा पे करते हैं, चलते हैं। बाकी मैंने बाइक की सर्विस करवा ली, जिसमें इंजन ऑयल चेंज हुआ है, इंजन ऑयल फ़िल्टर चेंज हुआ है, और एक ये चेंज हुआ है, पता नहीं इसको क्या बोलते हैं, एक ये चेंज हुआ है, प्लग चेंज हुआ है, प्लग बोलते हैं उसको, प्लग चेंज हुआ है। बाकी 1000 रुपये लगभग खर्चे आए हैं सर्विस में। तो बस चलते हैं अब घर, अब खाना खाएंगे, उसके बाद वीडियो एडिट करेंगे और वीडियो अपलोड करेंगे। बाइक की सर्विस करवा ली, अब मैं आ गया हूँ घर। बाइक सर्विस करवाने में मुझे लगभग 1000 खर्चे हुए हैं, जिसमें मैंने इंजन ऑयल सर्विस चार्ज, इंजन ऑयल फ़िल्टर और एक कुछ और छोटा सा पार्ट चेंज हुआ है, वो मैंने चेंज करवाया है। और उसके बाद मैंने स्टिकर भी लगवा लिया बाइक में। अब आ गया हूँ घर। टाइम जाके बता दूँ, टाइम जाके हो रहा है 2:30, 3 बजने वाले हैं, 3 बजने वाले हैं। अब लग रहा है ज़ोरों से भूख। अब आए हैं घर, अब खाना खाते हैं और फिर आपसे बात करते हैं। खाना खुद ही बनाना पड़ेगा, घर में कोई नहीं है, तो मैंने खाना नहीं बनाया, सुबह में नाश्ता बाहर में कर लिया था, तो मैं अब खाना बना रहा हूँ। चावल दाल और सब्ज़ी बनाएंगे और खाएंगे, और फिर आपको दिखाएंगे कि कैसे मैंने खाना बनाया है। उसके बाद फिर मैं आपसे बात करता हूँ। A few moments later. ये हो गया खाना रेडी, चावल दाल दही सब्जी और प्याज। चलिए पहले खाना खाते हैं, फिर आपसे हम बात करते हैं। खाना खा लेते हैं, टाइम जाके 4 बज गया है, खाना खा लेते हैं, उसके बाद फिर बात करते हैं आपसे। देखते हैं कैसा बना है खाना। खुद से खाना बनाया है, घर में कोई है नहीं, अकेले हैं।